मजे आ रहे हैं। फिर से कर लो स्विमिंग, कोई बात नहीं, भीगने दो कोई बात नहीं। बीच में ले जाओ तो भाई। नहीं बेटा, आप छोटे हो अभी, फूफा बड़े हैं ना। बीच में ले ये कुछ सूखे हुए लोग जो साइड में बैठे हैं बैग और कपड़े पकड़ के। जी ध्यान से ऊपर से हाथ पकड़ो, अंदर जी। मास्टर मोदी नहीं हुए वरना तक तुम क्या करते हो। मास्टर मोदी ना ऐसे करते हैं जैसे तो जाते हैं वैसे जाते हैं तुम्हारी। वो तो स्विमिंग कर रहा है ऐसे खेल लो तुम पानी। इसको बिठाओ तो। रुक जा यार, 1 मिनट रुक जा। चल चल